नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर चरण सिंह, वेदांश क्लिनिक, मूरादंड कौशाम्बी। मैं आज आप लोगों को वायरल बुखार के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। वायरल बुखार जो होता है बहुत ही घातक होता है। अगर आदमी समय से ध्यान न दे तो उसकी जान चली जाती है। ये अलग अलग लक्षणों से पहचाना जाता है। वायरल फीवर के कई वायरस होते हैं, एक वायरस नहीं होता। इसलिए जब कभी बुखार, सर्दी, खांसी हो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और समय से दवा कराएं, समय से इलाज कराएं ताकि इससे छुटकारा मिले। इसके लक्षण है ज़्यादा बुखार, तेज आना, कमजोरी, शरीर में दर्द, सर में दर्द, बदन दर्द, गले में खराश, खांसी। इसका बचाव दोस्तों वही है, साबुन से अच्छे से हाथ धो लें, खाने में गर्म चीज़ ज़्यादा खाएं और समय से टीका लगवाएं। नमस्कार।